एवरीवन, वेलकम बैक टू नर्सिंग कॉन्सेप्ट्स बाय तिशा। हमारे इस प्रीवियस वीडियो में हमने सीखा था अबाउट द डिफरेंट मोड्स ऑफ वेंटिलेटर, जहां हमने डिस्कस किया अबाउट द सीएमवी मोड, एसी मोड, एसआईएमवी मोड, प्रेशर कंट्रोल मोड एंड इसी तरह से और भी मोड्स हमने डिस्कस किए थे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अबाउट वेंटिलेटर अलार्म सेटिंग्स। और जब हम वेंटिलेटर अलार्म्स की बात करते हैं तो एक किसी भी आईसीयू एरिया में मशीन्स बहुत ज्यादा बीप करती हैं, राइट? और अगर वेंटिलेटर से बहुत ज्यादा आवाज आ रही है, विजुअल अलार्म हमें दिखाई दे रहा है, रेड कलर की लाइट्स जल रही बुझ रही दिखाई दे रहा है, या ऑडिटरी अलार्म सुनाई दे रहा है, इसका क्लियर इंडिकेशन मतलब ये होता है, इसका क्लियर सिग्नल ये होता है कि कहीं ना कहीं पेशेंट एंड वेंटिलेटर की सेटिंग्स में कुछ डिस्टर्बेंस आ गया है। हो सकता है पेशेंट को जो ईटी ट्यूब लगा है वो डिस्कनेक्शन हो गया हो, कहीं से लीकेज हो रहा हो, एयर लीकेज है, म्यूकस प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हो रहा है, प्रेशर बहुत ज्यादा हो गया है, वॉल्यूम ज्यादा हो रहा है, या कुछ ना कुछ और कहीं ना कहीं इस सर्किट में डिस्टर्बेंस आ रहा है विच कैन सीवियरली इम्पैक्ट द लाइफ ऑफ द पेशेंट। इसीलिए इन वेंटिलेटर अलार्म्स को सीखना हमारे लिए बहुत जरूरी है। तो चलिए हम बात करते हैं अबाउट द डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेंटिलेटर। तो टोटल 7 टाइप्स ऑफ वेंटिलेटर अलार्म्स होते हैं, जिसमें सबसे पहला आता है हाई प्रेशर अलार्म, लो प्रेशर अलार्म, लो वॉल्यूम अलार्म, हाई फ्रीक्वेंसी अलार्म जिसको हम हाई रेट अलार्म के नाम से भी जानते हैं, देन दैट इज लो फ्रीक्वेंसी अलार्म जिसको हम लो रेट अलार्म या फिर एपनिया अलार्म के नाम से भी आप सुन सकते हैं, देन हाई पीप अलार्म एंड लो पीप अलार्म। तो हम सबसे पहले बात करेंगे अबाउट द हाई प्रेशर अलार्म। हाई प्रेशर अलार्म इज ऑल्सो नोन एज हाई पीक प्रेशर अलार्म, और ये अलार्म तब ट्रिगर होता है इन केस वेंटिलेटर की सेटिंग में कह लीजिए या वेंटिलेटर के पूरे सर्किट में अगर प्रेशर जो प्रीसेट प्रेशर लिमिट होगी उससे ज्यादा अगर एक्सीड करता है, तब आता है हाई प्रेशर अलार्म। नाम से समझ में आ रहा है, हाई प्रेशर, प्रेशर अगर ज्यादा होगा तब आएगा हाई प्रेशर अलार्म। अगर प्रेशर ज्यादा इंक्रीज होता है, एक्सेसिव प्रेशर होता है, तब कंडीशन एक कॉम्प्लिकेशन अराइज होता है जो हमने पिछले वीडियो में भी बात किया था, दैट इज नोन एज बैरोट्रॉमा। हाई प्रेशर अलार्म कुछ स्पेसिफिक कंडीशंस में दिखाई देता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल निमोथोरैक्स का कंडीशन है, एआरडीएस का कंडीशन है, पल्मोनरी एडिमा का कंडीशन है। इन सारे सिचुएशंस में या कह लीजिए अगर ये सारी कंडीशंस पेशेंट को अफेक्टेड है तो उसका वेंटिलेटर किसी ना किसी मोमेंट पे हाई प्रेशर अलार्म जरूर दे सकता है। अगर प्रेशर एक्सीड होगा देन द सेट लिमिट। कुछ इसके दूसरे भी कॉजेज हैं जब ये हाई प्रेशर अलार्म बज सकता है या आपको दिखाई दे सकता है, सुनाई दे सकता है। उसका सबसे पहला आता है ब्लॉकेज ड्यू टू एक्सेसिव म्यूकस प्रोडक्शन कह लीजिए, एक्सेसिव कफिंग और गैगिंग ऑफ द पेशेंट कह लीजिए। पेशेंट अगर बहुत ज्यादा म्यूकस प्रोड्यूस हो रहा है, ब्रोंकोस्पाज्म हो रहा है, सिक्रीशंस बहुत ज्यादा प्रोड्यूस हो रहे हैं, पूरे ट्यूबिंग में कहीं पे भी वाटर लीकेज हो रहा है, सिक्रीशंस आ रहे हैं, उसकी वजह से ट्यूब ब्लॉक हो रही है, ईटी ट्यूब का किंकिंग हो रहा है, यानी किंकिंग यानी कि मुड़ना हो रहा है, इन सारी कंडीशंस की वजह से हाई प्रेशर अलार्म बज सकता है या आपको दिखाई दे सकता है। तो यू हैव टू मेक श्योर कि अगर सिक्रीशंस बहुत ज्यादा हैं तो उसके लिए आप रेगुलर सक्शन कर सकते हैं पेशेंट की। अगर कहीं पे भी ट्यूब का किंक हो रहा है तो उस ट्यूब की किंकिंग को आपको ठीक करना है। ये सारी चीजों के साथ साथ आपको चेक करना है कि क्या पेशेंट वेंटिलेटर से कनेक्टेड है या नहीं। यू ऑल्सो हैव टू मेक श्योर कि जब आप ये सारी चीजों का करेक्शन कर रहे हो पेशेंट का वेंटिलेशन कहीं स्टॉप ना हो जाए, आप मैनुअली भी उसको वेंटिलेशन दे सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं दूसरे अलार्म की तरफ, एंड दैट इज नोन एज लो प्रेशर अलार्म। Well, low pressure alarm is also known as low tidal volume alarm. Okay, तो ये लो प्रेशर अलार्म तब कॉज होता है जब सर्किट प्रेशर एक सेट पीआईपी प्रेशर से नीचे आता है, यानी कि आपने जो सेट करा है, प्रीसेट जो प्रेशर है उससे नीचे अगर प्रेशर फॉल हो रहा है देन दैट इज लो प्रेशर अलार्म। ये कुछ कंडीशंस में ट्रिगर होगा, जैसे कि लीकेज अगर हो रहा है, अगर एयर लीकेज का कंडीशन आ रहा है, कहीं से भी ट्रेकियोस्टोमी ट्यूब अगर डिस्प्लेस हो गया है, डिस्कनेक्ट हो गया है पाइप, अगर वेंटिलेटर की सर्किट में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, अगर पेशेंट के नेजल प्रॉन्ग्स निकल गए हैं, नेजल फ्लोज उसके डिस्टर्ब हो चुके हैं, ईटी ट्यूब का डिस्कनेक्शन हो चुका है, एयर किसी भी तरीके से लीक आउट हो रही है, उस कंडीशन में आता है हमारा लो प्रेशर अलार्म। उसके बाद नेक्स्ट आता है लो वॉल्यूम अलार्म। अभी लो वॉल्यूम अलार्म की हम बात करते हैं तो ये तब ट्रिगर होता है अगर पेशेंट का एक्सपिरेटरी वॉल्यूम किसी प्रीसेट वॉल्यूम से कम रहता है, यानी प्रीसेट जो वॉल्यूम होना चाहिए था, एक्सपिरेटरी थ्रेशोल्ड जो होना चाहिए था उससे कम अगर पेशेंट का एक्सपिरेटरी वॉल्यूम आता है तब वो रहता है लो वॉल्यूम अलार्म। और ये लो वॉल्यूम अलार्म किस कंडीशन में आएगा? तो लो वॉल्यूम अलार्म अगर कोई लीकेज आ रहा है, अगर कोई डिस्कनेक्शन हो रहा है इस पूरे सिस्टम में, पूरे सर्किट में, तब आता है लो वॉल्यूम अलार्म। नेक्स्ट आता है हाई फ्रीक्वेंसी अलार्म। हाई फ्रीक्वेंसी का दूसरा टर्म रेट भी होता है, तो इट इज दिस अलार्म इज ऑल्सो नोन एज हाई रेट अलार्म।
तो हाई रेट अलार्म तब ट्रिगर होता है अगर टोटल फ्रीक्वेंसी एक्सीड करती है देन द प्रीसेट फ्रीक्वेंसी, तब आता है हाई फ्रीक्वेंसी अलार्म। ये हाई फ्रीक्वेंसी अलार्म तब भी ट्रिगर हो सकता है इन केस ऑफ ऑटो ट्रिगरिंग, अगर वेंटिलेटर की सेंसिटिविटी सेटिंग्स डिस्टर्ब हो चुकी हैं या रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस का कंडीशन अराइज हो रहा है, उस कंडीशन में भी हमारा ये हाई फ्रीक्वेंसी अलार्म यू कैन से सिग्नल होता है या फिर ब्लिंक ऑफ करता है। दिस हाई फ्रीक्वेंसी अलार्म इज वेरी एसेंशियल क्योंकि ये आपको इजीली इंडिकेट कर सकता है कि अगर पेशेंट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में जा रहा है, टैकिपनिया का कंडीशन हो रहा है, हाइपर वेंटिलेशन का कंडीशन हो रहा है, उस कंडीशन में ये हाई फ्रीक्वेंसी अलार्म देखने को मिलता है। इसके लिए मेजर्स टू कंट्रोल कह लीजिए, इसको हम अगर ये अलार्म बज रहा है तो हमें क्या करना चाहिए उस सिचुएशन में, क्योंकि सेंसिटिविटी सेटिंग गड़बड़ हो रही है तो उसको एडजस्ट कर सकते हैं, हम पीक प्रेशर को, हम पीक फ्लो को सेटअप कर सकते हैं, हम FiO2 को मेजर कर सकते हैं या हम FiO2 को सेट कर सकते हैं। तो दैट इज हाई फ्रीक्वेंसी अलार्म। इसके बाद नेक्स्ट आता है लो फ्रीक्वेंसी अलार्म। दिस लो फ्रीक्वेंसी अलार्म इज ऑल्सो नोन एज लो रेट अलार्म और इसका सबसे ज्यादा कॉमन टर्म इज एपनिया अलार्म। ये जो एपनिया अलार्म है या लो फ्रीक्वेंसी अलार्म है, ये कई वेंटिलेटर्स ऑलरेडी प्रीसेट एपनिया अलार्म के साथ आते हैं जिसका थ्रेशोल्ड 20 सेकेंड्स के करीबन रहता है। अगर टोटल फ्रीक्वेंसी एक जो प्रीसेट फ्रीक्वेंसी है उससे कम रहती है, उसके फॉल बिलो करती है, तब आता है एपनिया अलार्म या फिर लो फ्रीक्वेंसी अलार्म। लो फ्रीक्वेंसी अलार्म या एपनिया अलार्म तब ट्रिगर करता है इन केस वेंटिलेटर की सेटिंग्स ईटी ट्यूब से डिस्कनेक्ट हो चुका है। अगर पेशेंट का न्यूरोमस्कुलर फंक्शनिंग इतना ज्यादा इम्पेयर्ड है कि वो वेंटिलेटर को ट्रिगर नहीं कर पा रहा, पेशेंट अगर सिडेटेड है, उस कंडीशन में भी फ्रीक्वेंसी क्या होगा, कम हो जाएगी, यानी रेट ऑफ रेस्पिरेशन बहुत कम होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, लो फ्रीक्वेंसी या फिर एपनिया अलार्म इंडिकेट होगा। नेक्स्ट आता है हाई पीप अलार्म। अब पीप टर्म को मैंने प्रीवियस वीडियो में भी एक्सप्लेन किया था। द फुल फॉर्म ऑफ पीप इज पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। ये प्रेशर तब लगता है एट द टाइम ऑफ एक्सपिरेशन, यानी कि एयर बाहर निकालने के बाद, एक्सहेलिंग के बाद जितना प्रेशर रिक्वायर्ड होता है टू कीप द एल्वेओलाइज ओपन, देन दैट इज नोन एज पीप। तो ये जो हाई पीप अलार्म था ये तब बजेगा अगर पेशेंट की कंडीशन में कह लीजिए या वेंटिलेटर में पेशेंट की सेटिंग्स में पीप का जो प्रेशर है या जो प्रेशर है वो ज्यादा होता है देन द प्रीसेट पीप प्रेशर। तो प्रीसेट से अगर ज्यादा चला जाएगा तब आएगा हाई पीप अलार्म। ये हाई पीप अलार्म बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि एक्सेसिव प्रेशर शुड नॉट बी गिवन टू द पेशेंट, क्योंकि ज्यादा पीप प्रेशर जाएगा तो क्या होगा, एल्वेओलाइज बर्स्ट होने की भी चांसेस हैं, लंग्स कोलैप्स होने की भी चांसेस हैं। इसीलिए इट इज वेरी एसेंशियल टू मेक श्योर दैट एक्सेसिव पीप इज नॉट डिलीवर्ड। ये हाई पीप अलार्म ऑटो पीप के समय में या फिर एयर ट्रैपिंग के कंडीशन में भी देखा जाता है। अगर हम बात करें कि ऑटो पीप क्या होता है, एयर पीप एक ऐसा कॉम्प्लिकेशन है जब आफ्टर एक्सहेलिंग ऑफ एयर या फिर एक्सपिरेशन के बाद एल्वेओलाइज में कुछ एयर रह जाता है विच इंक्रीजेस द वर्क ऑफ ब्रीदिंग। अब क्योंकि एयर ऑलरेडी रह गया, कुछ पॉजिटिव प्रेशर ऑलरेडी रह गया और उस सिचुएशन में आता है ऑटो पीप अलार्म। तब क्या होता है कि वर्किंग ब्रीदिंग का जो वर्क होता है यहाँ पे या फिर वहाँ पे जो एफर्ट्स होते हैं वो ज्यादा इंक्रीज हो जाते हैं और इसको आप ठीक कर सकते हो बाय इंक्रीजिंग द एक्सपिरेटरी टाइम, पॉजिटिव एक्सपिरेटरी टाइम या पेशेंट्स का एक्सपिरेटरी टाइम आप इंक्रीज करके इस हाई पीप अलार्म के कंट्रोल मेजर में हम इसको इंक्लूड कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है लो पीप अलार्म। लो पीप अलार्म अगेन नाम से समझ में आ रहा है, जब जो सेट प्रीसेट पीप का लेवल है उससे अगर कम डिलीवर हो रहा है देन दैट इज लो पीप अलार्म। ये लो पीप अलार्म बहुत ज्यादा जरूरी है टू मेक श्योर कि एडिक्वेट अमाउंट ऑफ पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर इज डिलीवर्ड टू द पेशेंट। ठीक है, अब ये किस कंडीशन में या फिर अगर लो पीप अलार्म बज रहा है तो हमें क्या समझ लेना चाहिए, उसका मतलब ये भी हो सकता है कहीं ना कहीं फिर से लीकेज हो रही है, ईटी ट्यूब का डिस्कनेक्शन हो गया है, ट्यूब का जो कफ है उसमें कहीं ना कहीं से लीकेज हो रही है, सर्किट में लीकेज हो रही है, तो आता है लो पीप अलार्म। अब ये जो लो पीप अलार्म था, हाई पीप अलार्म था और जितने भी अलार्म्स अभी तक हमने पढ़े, वी हैव टू मेक श्योर कि अगर कोई भी अलार्म हमें ट्रिगर हो रहा है, कोई भी अलार्म सिग्नल कर रहा है, तो सबसे पहली चीज जो हमें चेक करना है, वी हैव टू मेक श्योर कि क्या पेशेंट वेंटिलेटेड है या नहीं, पेशेंट वेंटिलेटर मशीन से प्रॉपरली कनेक्टेड है या नहीं, ईटी ट्यूब्स क्या कनेक्टेड है या नहीं। दूसरी बात, अगर पेशेंट वेंटिलेटेड नहीं है तो जब तक आप इसकी सेटिंग्स को ठीक करते हैं या सेटिंग्स को दोबारा से कंट्रोल में लेकर आते हैं, यू हैव टू मेक श्योर कि पेशेंट को मैन्युअली वेंटिलेशन मिलता रहे, क्योंकि अगर पेशेंट का वेंटिलेशन स्टॉप हो जाएगा तो इट कैन इवन रिजल्ट इनटू द डेथ ऑफ द पेशेंट। इसलिए इट इज वेरी एसेंशियल टू मेक श्योर कि मैन्युअली पेशेंट वेंटिलेटेड रहे।
फिर आप सक्शनिंग करके भी इन अलार्म्स के समय पेशेंट की सक्शनिंग करके भी, जैसे हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, आप पेशेंट की कंडीशन को बेटर कर सकते हैं, अलार्म्स के सिग्नलिंग को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये था मेरा एक शॉर्ट वीडियो अबाउट द डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेंटिलेटर अलार्म्स। आई होप आपको समझ में आया है। इफ यस, डू लाइक माई वीडियो, डू शेयर इट विद अदर्स एंड डू लीव योर वैल्यूएबल कमेंट्स। अगर आप कोई स्पेसिफिक टॉपिक भी चाहते हैं जिस पे वीडियो बना जाए, प्लीज लीव दैट टॉपिक इन माई कमेंट्स। आई वुड लव टू मेक वीडियोस ऑन दैट। थैंक यू सो मच। डू कम बैक टू माई चैनल।